ये मेडिसिन बहुत यूज़फुल है एसिडिटी, फीवर, अगर आपको खांसी रहती है, सांस लेने में बहुत दिक्कत होती है, रक्तपित्त और बहुत सारे डिजीजेस में। कड़वा जरूर है लेकिन फायदे जबरदस्त। लीवर, डाइजेशन और स्किन को हेल्दी रखने वाला एक जादुई मेडिसिन। इस क्वाथ में है बहुत ही अच्छे इंग्रेडिएंट्स जैसे कि किराततिक्त जो लीवर को डिटॉक्स करता है और फैटी लीवर जैसे प्रॉब्लम्स में यूजफुल है। नींब जो है एक ब्लड प्यूरिफायर एंड इम्यूनिटी को बढ़ाता है। गुड़ुची जो है एक इम्यूनिटी बूस्टर और बुखार कम करने में भी मदद करेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।